नेक्स्ट इज एन इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक। इसके लिए हमें चाहिए 2 कप पानी, थोड़ी सी ग्रेटेड जिंजर, थोड़ी सी ग्रेटेड कच्ची हल्दी, 2 से 3 काली मिर्च और दालचीनी। इसे 2 से 3 मिनट के लिए बॉईल होने दीजिए और बॉईल होने के बाद इसकी फ्लेम बंद करके इसमें 1 चॉप्ड आंवला मिला दीजिए। इसे ल्यूक वार्म होने तक ढक के रख दीजिए। इसके बाद इसे अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए। Pour it in a cup and add 1 teaspoon of honey. This drink is very good for building immunity and improving digestion. Hope you liked it. Subscribe for more informative videos.